नमस्कार। प्रणाम। पहला आया की कथा जिसमें निषादराज गुह जी भरत की सेना से लड़ने को तैयार हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं होता है। और कहा, हे भाइयों, धोखा न देना, आज मेरा बड़ा काम है। यह सुनकर योद्धा बड़े रोष के साथ बोले, हे वीर, अधीर मत हो। हे नाथ, रामचंद्र जी के प्रताप और आपके बल से हम लोग भरत जी की सेना को बिना योद्धा और बिना घोड़ों के ही कर देंगे। जीते जी पांव पीछे नहीं धरेंगे, रणभूमि रुंड मुंडों से भर देंगे। निषाद राज ने वीरों की भली टोली देखकर कहा, जुझारू ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाई और छींक हुई। तब शकुनियों ने कहा, छींक शुभ स्थान में नहीं हुई है। ए बूढ़ा शकुन विचार कर बोला, भरत जी से मिलिए, लड़ाई नहीं होगी। भरत जी राम जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कहता है कि विरोध नहीं है। यह सुन गुह बोला, यह बूढ़ा ठीक कहता है। मूर्ख लोग बिना सोचे एकाएक काम करके पछताते हैं। भरत जी के शील स्वभाव को बिना समझे और बिना जाने लड़ाई करने में हित की बड़ी हानि होगी। अतः तुम सब मिलकर घाटों को जा घेरो। मैं भरत जी को मिलकर उनका भेद लेता हूँ। मित्र, शत्रु और उदासीन भाव पूछकर तब वैसा काम करूँगा। मैं भरत जी के भले स्वभाव से ही उनके प्रेम को जान लूँगा, क्योंकि बैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर गुह भेंट के लिए साथ जाने लगा। उसने कंद, मूल, फल, पक्षी और मृग मंगाए। मोटी और पुरानी मछलियों के भार भरकर कहार ले आए। सब सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक सुंदर शकुन हुए। गुह ने मुनिराज को देखकर दूर से ही अपना नाम बतलाकर दंडवत प्रणाम किया। राम जी का प्यारा जानकर मुनीश्वर ने आशीर्वाद दिया और भरत जी से समझाकर कहा, यह राम जी का मित्र है। भरत जी उसे श्री राम जी का सखा सुनकर रथ से उतर पड़े और प्रेम से उमगते हुए चले। निषादपति गुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा नवाकर प्रणाम किया। दंडवत करके देखकर भरत जी ने उठाकर छाती से लगा लिया। प्रेम हृदय में नहीं समाता, मानो लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भरत जी उससे बड़ी प्रीति से मिले। प्रेम की रीति को देखकर सब लोग वहाँ बड़ाई करने लगे। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि होने लगी। सब देवता उनकी प्रशंसा करके फूल बरसाने लगे। जो लोक और वेदों में सभी प्रकार से नीच हैं, जिनकी छाया भी छू जाने से स्नान करना चाहिए, उसे गोद भरकर रामचंद्र ने छोटे भाई पुलकित शरीर से मिले। जो लोग राम नाम कहकर जम्भाई लेते हैं, पापों के समूह उनके सामने नहीं आते, इसे तो श्री राम जी ने छाती से लगा लिया और जगत में कुल समेत पवित्र कर दिया। कर्म नासा नदी का भी जल यदि गंगा जी में पड़ जाए तो कहो कौन उसे सिर पर नहीं चढ़ाता। उल्टा नाम मरा मरा जपने से वाल्मीकि मुनि ब्रह्म के समान हो गए, इसे सब जगत जानता है। मूर्ख, चांडाल, सवर, खस, यवन, नीच, कोल व भील आदि भी राम नाम कहते ही बड़े पवित्र और जगत प्रसिद्ध हो जाते हैं। इससे कुछ आश्चर्य नहीं है। युग से यही रीति चली आई है कि रघुनाथ जी ने किसे बड़ाई नहीं दी है। इस प्रकार देवता राम नाम महात्मा कहने लगे। सुनकर अवधवासी सुख पाने लगे। राम सखा गुह से सप्रेम मिलकर भरत जी ने कुशल से पूछी। भरत जी का शील और स्नेह देखकर उस समय निषादराज विदेह हो गया, अपनी देह की सुध भूल गया। उसके मन में संकोच, स्नेह और आनंद इतना बढ़ गया कि वह टकटकी लगाकर भरत जी को देखता हुआ खड़ा रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों में प्रणाम कर स्नेह से हाथ जोड़कर स्तुति करने लगा। कुशल के मूल आपके चरण बिंदों के दर्शन कर मैंने 3 काल में आपकी कुशल समझ ली। हे प्रभु, अब आपकी पूर्ण कृपा से करोड़ों कुल सहित मेरा कल्याण है। अपना वंश और कर्म देखकर प्रभु की महिमा को जो मैं जी में विचार कर मैंने समझ लिया कि जो रामचंद्र जी के चरणों का भजन नहीं करता वह संसार में ब्रह्मा जी द्वारा ठगा जाता है। इति आज की कथा जो हिंदी में है वहीं पर समाप्त करते हैं। इससे आगे की कथा को फिर कहेंगे कल को। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहि कटक बिनु हट बिनु घोरे। जीवत पाउ न पाछे धरहि, रुंड मुंड मय मेदिनी करहि। दिख निषाद नाथ भल टोलू, कहे बजाओ जुझाओ ठोलू। इतना कहत छीक भई बाए, कहे सगुनि अन खेत सुहाए। बूढ़ एक कह सगुन विचारी, भरत ही मिलई न होई हिरारी। राम ही भरत मनावन जाहि, सगुन कहई अस विग्रह नाही। सुनि गो कहई नीक कह बूढ़ा,
सहसा करी पछिताहि विमूढ़ा। भरत स्वभाव शील बिन बूझे, बड़ी हित हानि जान बिन जूझे। गहऊँ घाट भट समिति सब, लेऊ मरम मिल जाई। बूझ मित्र अरि मध्य गति, तस तब करिहउँ आई। लखव स्नेहु स्वभाव सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कहीं भेंट संजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहार न जाने। मिलन साजु सज मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। देखि दूर तय कहि निज नामु, कीन मुनि सहि दंड प्रणामु। जानि राम प्रिय दीन्हि असीसा, भरत ही कहे बुझाई मुनीसा। राम सखा सुनि संदनु त्यागा, चले उतरि उमगत अनुरागा। गाओ जाति गुहनाओ चुनाई, कीन जोहारु माथ महिलाई। करत दंडवत देखितहि, भरत लीन उरलाई। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेम न हृदय समाई। भेटत भरत ताहि अति प्रीति, लोग सिहाई प्रेम कै रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहि तेहि बरसहि फूला। लोक वेद सब भाति नीचा, जासु छाह छुई लेई सींचा। कही भरी अंक राम लघु गाता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। राम राम कहि जे जमुहाहि, तिनहि न पाप पुंज समुहाहि। यह तो राम लाई उर लीन्हा, कुल समेत जगु पावन कीन्हा। करम नास जलु सुर सरि परहि, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरहि। उल्टा नाम जपत जगु जाना, बाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। स्वपच सवर खस जमन जड़ा, पावर कोल किरात। राम कहत पावन परमा, होत भुवन विख्यात। नहीं अचिरि जुग जुग चली आई, के न दीन रघुवीर बढ़ाई। राम नाम महिमा सुर कहहि, सुनि सुनि अवध लोक सुख लहि। राम सखहि मिलि भरत सपेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखि भरत कर शील सनेहु, भानि साध तेहि समय विदेहु। सकुच स्नेहु मोदु मन बाड़ा, भरत ही चितवत एकटक ठाड़ा। धरि धीरज पद बंदी बहोरी, विनय स प्रेम करत कर जोरी। कुशल मूल मद पंकज दे पेखी, मैं तिहु काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। समुझि मोरि करतूति कुलु, पब महिमा जीव सोई। जो न भजहि रघुवीर पद, जग विधि वंचित सोई। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित यही जपत मुरारी। जी आज की कथा चौपाइयों के साथ यहीं पर समाप्त करते हैं। कल को आगे कथा की चौपाइयों के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।